हर बार जब तुम अपनी उंगली, गर्दन या पीठ को स्ट्रेच करते हो तो पट पट की आवाज आती है। लेकिन क्या कभी सोचा है ये आवाज आखिर आती कहाँ से है? तो देखो, हमारी बॉडी में हड्डियां एक दूसरे से जॉइंट्स के थ्रू जुड़ी होती हैं। इन जॉइंट्स के बीच में एक चिपचिपा और गाढ़ा सा लिक्विड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। इस फ्लूइड का काम होता है हड्डियों की मूवमेंट को स्मूथ बनाना, यानी फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन रखना, और हड्डियों को आपस में घिसने या टकराने से बचाना। अब होता क्या है, जब हम अपनी उंगली, गर्दन या किसी जॉइंट को स्ट्रेच करने की कोशिश करते हैं तो जॉइंट्स के अंदर प्रेशर अचानक से चेंज हो जाता है, और इस प्रेशर की चेंज होने की वजह से साइनोवियल फ्लूइड में छोटे छोटे गैस बबल्स बन जाते हैं, और वो बबल्स जब फूटते हैं तब पट पट चटकने की आवाज आती है।